भाई प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना। और ये मेरा गेम प्ले है शॉटगन और क्रॉसबो का। मैंने बस 2 बंदे मारे और रिकॉर्डिंग पे क्लिक किया था ब्रो, बट रिकॉर्ड नहीं हो पाया। 2 किल कुछ आप लोग ज़्यादा मिस नहीं किए, मैंने बस 2 ही लोग को मारा है शॉटगन से। और आप लोग देखोगे बहुत मस्त मस्त वाले शॉट्स जो कि भाई ने मारे हैं बंदों को। गाइस देखो मेरा इस वाले शॉट के लिए आपको करने पड़ेगा सब्सक्राइब, देखोगे अब आप। ये मेरा IQ सेट। भाई इस शॉट के लिए और ये मेरा मस्त वाला हेडशॉट भाई, देखोगे आप लोग हमारा ही आ जाएगा। गाइस अभी आप लोग बहुत मस्त वाला शॉट देखोगे, बस देखना। मुझे बंदा देखा बट मैंने ट्राई किया से मारने की, बट बेल ड्रॉप की जिसमें उसको मार नहीं पाया। अब ये देखना मेरा मस्त वाला क्रॉसबो का शॉट, एक और अच्छा IQ मेरा टैक से हेडशॉट। स्कूल में क्रॉसबो के मारने की कोशिश की बट लगी नहीं यार मेरी वही अच्छी मूवमेंट। और फिर अब देखोगे आप
देखो भाई कितना बुरा मारूंगा मैं इसको। और हम लोग का इतना बुरा खेल रहे थे, मतलब मैं जो ऊपर आया मैं नीचे गया और ये ऐसे मैं इसको देखो देखो। अब मैं छुपूंगा, क्रॉसबो दिया, शॉर्ट कोशिश की और ये मैंने मारा गंदा वाला शॉट से। मुझे यहाँ पे बाइक देखी मैंने, देखो अभी बाइक देखना अभी तो बाइक ऐसे नहीं ठुकी रहती है भाई। तो मेरे को बंदा लगा और मेरे को जैसे पास में घर के मुझे और भी मैंने सोचा नेट करता हूँ, बट मैंने इसलिए ऐसे किया कि वो थोड़ा पीछे जाए
और ये हेल्थ कम थी सच्ची में। मैंने मोली करने का सोचा बट मैंने कैंसिल किया क्योंकि वो पीछे वक्त तो मुझे आवाज़ आई और मैं पूरा अटैक से शॉट्स खाया वो हेड और यहाँ पे बगीरी को मैं यहाँ पे रुका भाई। अब देखना भी मैं मारूंगा अभी, अब देखोगे। ये देखो नेट मैंने किया बट कहाँ हमारे नेट कुछ होगा। अभी देखना, अभी मैंने यहाँ पे किया, मैंने गलती से किक लगा ली, मैंने ध्यान नहीं देखा। मैं क्रॉसबो से मारने का सोचा उसको बट क्रॉसबो हिल गया और फिर इसने मुझे बहुत बुरा लोग किया और मुझे ध्यान नहीं आ सकता ब्रो मेरा। भाई देखना भी क्रॉसबो का क्लोज से मैंने सोचा एक शॉट ही मारते मर गया और मर गया भाई ये लोग।
स्टैंडर्ड था भाई, देखना अब क्या बुरा मारेगा मुझे, ऐसे मार नहीं सकता भाई वो। देखना ये कितना बुरा मारेगा मुझे। मैं इसको वीडियो पॉज कर दी, बट देखो ऐसे कोई मार ही नहीं सकता गाइस।